না দেখে কি আতঙ্ক লাগছে? আতঙ্ক তো লাগবে, বোম ফোম থাকতে পারে, বাংলাদেশের সঙ্গে ইন্ডিয়ার একটা যোগাযোগ হতে সেটাও হতে পারে, বোম ফোম থাকতে পারে, আমরা তো সে জানি না, এটা নাগানের ভিতরে না, এটা আমরা বলছি। তাড়াতাড়ি ধরে রাখো। अरे तो आपका ही इलाका है ना ये? अरे तो आपके एरिया में इतना सामान आके रखता है, इतना पूछा बनता है, और मेंबर को पता नहीं है कि किसके जमीन में ये खुदाई हो रहा है और इतना बड़ा बंकर बन रहा है? না না, মেম্বারকে বলেনি স্যার, हैं? মেম্বারকে বলে এটা হয়নি স্যার। নয়া মেম্বার एक पेड़ कटता है, हाँ? নতুন তো এই कितना टाइम हुआ? एक डेढ़ साल नया होता है मेंबर। হ্যাঁ হ্যাঁ নয়া। आप मजाक करते हैं आप? না না, মজা করবে কেন স্যার? এ জানে না মেম্বার आरो दो है ना, तो है वहाँ पे टमाटर बना रखे हैं, उनके साथ गाड़ी में बैठाइए, मैं लोकेशन भेज रहा हूँ आपको, आप यहाँ भी जाइए, ये साथ आ जाए, उनके साथ आ जाएंगे और मैं किसे वैसे जैसे देखना चाहिए, स्कैन करते हुए हाँ, पूरा हटा के एकदम पूरा कम। ये सारे अपने अपने आदमी दो आदमी खड़े कर दें जहाँ जहाँ पे है, 2 आदमी यहाँ, 2 आदमी वहाँ, 2 आदमी यहाँ, सारे एक दूसरे के कांटेक्ट में रहेंगे, हथियार वाले। अरे यहाँ 2 और गार्ड नहीं, जो 2 गार्ड थी ना जो हमारे साथ आई थी। कहाँ गया ये सुरेंद्र का? यो मॉनिटर है, ठीक है। ये वाला